पटवारियों, यहूदी कार्ड, औरत कार्ड, मजहब कार्ड, कौमियत कार्ड, चौधरी सरवर, जहांगीर तरीन, अलीम खान, फैज हमीद, फरा गोगी, रिहाम खान, शाहिद आफरीदी, तैयबा गुल, आयशा गुलाले, मुस्तफ़ा कमाल, गुलकार जवाद अहमद, मलक रियाज, मुफ्ती सईद, खावर मानिका, फयाजुल हसन चौहान, मोहसिन दावड़, इकरारुल हसन, महमूद खान, परवेज खटक, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, जबरी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, तोशा खाना, ऑडियो लीक, वीडियो लीक, कॉल लीक, ममनुआ फंडिंग, 14 पार्टियां, आदम एतमाद, सैकड़ों केसेस, सैकड़ों FIRs, कातिलाना हमले, घर पर हमले, जाती हमले, निकाह पर हमले, दर्जनों गिरफ्तारियां, सियासी गिरफ्तारियां, खानदानी गिरफ्तारियां, मिलिट्री कोर्ट्स, कैंगरो कोर्ट्स, फायरवॉल, मुलाकातों पर पाबंदी, सोशल मीडिया पर पाबंदी, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर पाबंदी, प्रिंट मीडिया पर पाबंदी, नाम पर पाबंदी, इलेक्शन छीनना, बल्ला छीनना, मैंडेट पर कब्जा, 25 मई, 9 मई, 26 नवंबर, कत्लेआम, अगवा गर्दी, लाठी गर्दी, गोली गर्दी, पुलिस गर्दी, अंडा गर्दी, गुंडा गर्दी, अमरीकी धमकियां, फांसी की धमकियां, दर्जनों एक्ट, दर्जनों तरामीम, आइन में तब्दीलियां, कानून में तब्दीलियां, 26वीं आईनी तरमीम, 27वीं आईनी तरमीम और 90% मीडिया के नाम निहाद सहाफियों के तजुर्बे मिलाकर सब खात्मे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कप्तान आज भी मकबूलियत की बुलंदियों को छू रहा है। मेरा कप्तान आज भी जेल से बैठकर निजामुद्दीन को ललकार रहा है और कौम को सुना रहा है हकीकी आजादी का वो पैगाम जिसका ख्वाब काफी अरसे से वो करोड़ों दिलों तक पहुंचा चुका है। लिख ओए मुरख, न्याजी निजाम पाड़ के तारीख रकम करेगा। वो तो इज्जो मंतशाओ, वो तो इस मुल्क की तारीख इस चीज की गवाही देगी कि इमरान खान अपने मुल्क के लिए आखिरी गेंद तक लड़ता रहा, आखिरी गेंद तक, आखिरी वक्त तक अपने मुल्क के लिए खड़ा रहा था।